तो हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आईएमओ पे आप कॉल करते हैं लेकिन इधर का आवाज़ उधर नहीं सुनाई पड़ता है और उधर का आवाज़ इधर नहीं सुनाई पड़ता है। तो दोस्तों, इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे आज मैं वही बताने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकेंगे। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, सबसे पहले अपना फ़ोन का सेटिंग में आपको चले जाना है। फ़ोन का सेटिंग में आपको जाना है। फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद से देखिएगा ऊपर में सर्च सेटिंग इसमें आपको दिख जाता है। इसी पे इसकी सेटिंग के सर्च बार में आपको टाइप करना है रीसेट, RESET, रीसेट आपको सर्च कर देना है। रीसेट सर्च करेंगे उसके बाद से देखिए आपके सामने एक दूसरा पेज ओपन हो जाता है, रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क एंड ब्लूटूथ। आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना है। देखिए नीचे में सबसे नीचे आपको दिख जाता है रीसेट सेटिंग। देखिए दोस्तों, डरने की ज़रूरत नहीं है, ये आपका फ़ोन में कोई भी डेटा आपका डिलीट नहीं होगा। ये जो आपका फ़ोन का जो नेटवर्क है इसका रीसेट एक बार आपको करना है। ये रीसेट कर देंगे वो डिफ़ॉल्ट में आपका फिर से सेव हो जाएगा। तो ऐसे देखिए मैं रीसेट करके आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ऐसे रीसेट कीजिएगा तो देखिए अभी क्या कह रहा है, वांट टू रीसेट। देखिए अभी नीचे में भी आपको दिख रहा है क्या लिखा हुआ है, आपको कैंसिल नहीं ओके करना है। देखिए ऐसे रीसेट करके आपको ओके कर देना है। देखिए आपका नेटवर्क रीसेट हो गया दोस्तों, इससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। लेकिन दोस्तों अगर आपका प्रॉब्लम इससे भी सॉल्व नहीं होता है तो दोस्तों फिर से आपको थोड़ा सा बैक आ जाना है। सेटिंग में ही आपको ऐप्स खोजना है, ऐप्स सेटिंग की तरह। देखिए ये रहा ऐप्स। कोई कोई फ़ोन में ऐप मैनेजर भी रहता है तो आप उसमें देख लीजिएगा। तो इसमें हमारा फ़ोन है रेडमी का, तो ऐप्स देखिए आपको दिख जाता है ऐप सेटिंग, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से देखिए आपको मैनेज ऐप्स पे एक बार क्लिक करना है। देखिए मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है। इसके बाद से आपको इसमें पूरा फ़ोन का जितना भी एप्लीकेशन है पूरा इसमें शो करेगा। तो आपको स्क्रॉल डाउन करके इसमें आईएमओ किधर है उसको फाइंड करना है। ऊपर में सर्च बार है, उसमें आईएमओ आप टाइप करेंगे तो भी आ जाएगा। तो इसमें मैं आईएमओ देखिए मैं फाइंड कर रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये रहा आईएमओ। आईएमओ पे आपको इसे क्लिक कर देना है। आईएमओ पे क्लिक करने के बाद से देखिए ऐप परमिशन आपको दिख जाता है, ऐप परमिशन पे आपको इसे क्लिक कर देना है। देखिए ऐप परमिशन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक देखिए दूसरा पेज ओपन हो जाता है। ऊपर में कॉन्टैक्ट है, माइक्रोफोन है, तो आपको माइक्रोफोन पे क्लिक कर देना है। माइक्रोफोन पे क्लिक करने के बाद से देखिए डोंट अलाउ, अगर इस पर आपका है तो आपका साउंड नहीं जाएगा। तो आपको करना क्या है दोस्तों, आपको सबसे ऊपर में जो है अलाउ ओनली वाइल यूजिंग द ऐप, आपको इस पर कर देना है। उसके बाद से फिर से बैक चले जाना है। इससे देखिए दोस्तों आपका प्रॉब्लम एकदम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर और भी आपका प्रॉब्लम अभी सॉल्व नहीं होता है तो सबसे नीचे आपको फिर से चले जाना है। देखिए जाने के बाद से आप देखिए नीचे में सबसे क्या दिख रहा है, इधर क्लियर डाटा दिख रहा है। तो क्लियर डाटा पे आपको एक बार क्लिक करना है और उसके नीचे देखिए क्लियर कैचे दिख रहा है। तो क्लियर कैचे पे आपको एक बार ऐसे क्लिक करके ओके कर देना है। देखिए दोस्तों ऐसे ओके कर देना है। उसके बाद से फिर से बैक आ जाना है। तो दोस्तों इतना अगर कर लेते हैं तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। और एक और मैं आपसे बताना चाहूँगा दोस्तों, आपका आईएमओ अपडेट है कि नहीं है, प्लीज़ उसको अपडेट पहले कर लीजिएगा। क्योंकि कितना आदमी क्या करते हैं कि एक बार आईएमओ डाउनलोड करने के बाद से 6-6 महीना तक चलाते हैं। तो आपका अगर अपडेट मांगता है, देखिए आपको प्ले स्टोर में जाना है, प्ले स्टोर में आईएमओ इसमें टाइप कर देना है। आईएमओ टाइप करके इस पर सर्च कीजिए।